क्या तुम्हें यह पता है ये हिचकी आती क्यों है? चेस्ट के नीचे पेट के ऊपर एक मसल्स होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब तुम तेजी में ज्यादा खाना खाते हो या ठंडा गर्म एक साथ ही लपेट देते हो तो हमारे बॉडी का डायफ्राम अचानक से टूट जाता है। तब हमारे लंग्स तेजी से हवा खींचते हैं। तब हमारे गले में मौजूद ग्लोटिक्स झटके से बंद हो जाता है तो एक साउंड निकलता है, उसे हम हिचकी कहते हैं। और तुम सोच रहे हो कि मेरी बंदी मुझे याद करती होगी। ना मुन्ना ना, इसे रोकने के लिए हम सांस रोक लेते हैं या पानी पी लेते हैं।